तो ये जो गाइस, मेरा नाम है युवराज और आप देख रहे हैं यूवी हिंदी गेमिंग चैनल। तो आज मैं यूरो ट्रक ड्राइवर गेम खेल रहा हूँ, जो कि अभी नई गेम आई है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि मेरी 2 दिन वीडियो सीज नहीं आई, क्योंकि मैं बहुत बीमार था। तो चलिए अब इसको शुरू करते हैं। तो मैंने अब ट्रेलर अटैच कर दिया और इसको मैं जैसे आपको एक और ऐसी गेम आती है, कोच बस सिमुलेटर। इसको भी खेलने में आपको मज़ा आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यार ब्रेक क्यों लगी जा रही है? दिमाग में रेस रहा हूँ, ब्रेक रही है। मैंने गलती से हैंड ब्रेक दबाना इंडिकेटर था, दबा दी हैंड ब्रेक। कोई बात नहीं, कई बार ऐसा हो जाता है। और पुलिस वाले खड़े हुए हैं। ट्रक को भी तो बहुत स्लो चल रहा है, 90 की स्पीड पर ही है। तो इस मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आगे बहुत अच्छा कंटेंट आने वाला है, गेमिंग और ब्लॉग से रिलेटेड। तो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइएगा। तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को ज़रूर, और मेरे दूसरे दोस्तों के चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। उनके मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। पिछली वीडियो में मेरे से नहीं हो पाए थे, क्योंकि वो मैं एडिटिंग में बहुत लेट हो गया था, इसलिए। तो आज मैं ज़रूर कर दूँगा प्रोवाइड, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में। गेमिंग तो ये एक आ गया नोटिस बीच में, प्लीज़ भी तो हम ज़्यादा स्पीड पर जा रहे थे, बीच में लाइक जैसे आप नॉर्मली ड्राइविंग पर जाते हो तो बीच में टोल और एक YKT गेमिंग चैनल है, तो आप उनके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उनको भी मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगा उनके चैनल को। और YC कुछ मेरे दोस्त हैं, मैं जो भी मेरे फ्रेंड्स हैं मैं सबके चैनल को
यहाँ से कहाँ जाना है पता नहीं है। आई थिंक आगे जाना है। ये वहाँ पर तो आगे लिखा है, पर आगे जाने का रास्ता ही नहीं है। ना सही था, यहाँ पर ही जाना था। तो यहाँ पर हम शिप से ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम आ गए लंदन में। चाहे हम गेम में ही आए पर आ तो गए हैं। तो चलिए जोक से पार्ट। तो गाइस आपको बता दूं कि मैं बीच बीच में रुक के जाता हूँ बोलने के लिए, क्योंकि अगर मैं पूरी वीडियो में बोलूँगा ही नहीं तो फिर तो आपको बोरिंग लगेगी ही लगेगी। अगर मैं पूरी तो फिर आपको लगेगा कि यार ये कितना बोलता है, तो इसलिए बीच बीच में रुक जाता हूँ। तो इसको इग्नोर कीजिए। ये देखिए दैट्स आई गो फॉर दिस वीडियो। तो मिलता है आप सबको एक अपनी अगली वीडियो में जो आएगी कल। तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिए इस वीडियो को। तो मिलता है आप सबको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।